दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रवल रत्न सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, कलजाई मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर ना पद्मिनी का डोला यदि आया, यदि ना रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुँचाया, तो फिर राणा का रत्न सिंह का शीश कटा पाओगे। शाही शर्त ना मानी तो पीछे पछताओगे। यह तरुण संवाद लहर सा दौड़ गया रण भर में, यह बिजली की तरह क्षितिज से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सतीत्व मजबूर जुल्म विजयी स्वर्म में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति गोरा रणधीर, जिनसे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संधि नीति से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वन वन भटक रहा था मन में तिरस्कार की लिए ज्वाला। गोरा से पद्मिनी ने खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वर नहीं मिट पाया। बोला मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूँ राजमुकुट की हट कैसे पहचानूं। बोली पद्मिनी समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, यह कह कर गोरा के कदमों पर झुकी पद्मा रानी। यह क्या करती हो गोरा पीछे हट बोला, और राजपूती गरिमा का फिर धंधक उठा था सोला। महारानी हो तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अनगंधा हो। जब तक गोरा के कंधे पर दुर्जय शीश रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसर या तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहर तक सर कटने पर धड़ युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रभंजन में भी न रुक पाएंगे। शब्द शब्द में वाणी सेनापति का था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जाएगी वीर भवानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ सज गए 700 डोले,
और बाकुरे बादल से गोरा सेनापति बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पद्मनी स्वर आती है। अन्य 700 सखियाँ भी वह साथ लिए आती है। स्वयं पद्मनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था। दिल पर पत्थर रख कर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो यम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था, लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए, सज गईं डोलियां पल में, मिट मरने की होड़ लग गई थी मेवाड़ी दल में। हर डोली में एक वीर था, 4 उठाने वाले, पांचों ही शंकर के गढ़ की तरह समर मत वाले। बजा कूच का शंख, सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से 10 दिशाएं लहराईं। गोरा बादल से अंतस में जगी ज्योत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़ दुर्ग को फिर जी भर कर देखा। कर अंतिम प्रणाम चढ़े घोड़ों पर सुभट अभिमानी, देशभक्त की निकल पड़े लिखने को अमर कहानी। जिसके कारण मिट्टी भी है राजस्थानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। जा पहुँची डोलियाँ एक दिन खिलजी के सरहद में, उधर दूत भी जा पहुँचे खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह पद्मनी मल्लिका बनने आई है, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है। एक मगर फरियाद उसकी फकत पूरी करवा दो, राणा रत्न सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा, कह फौरन यह हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। वह शाही फरमान दूत ने गोरा तक पहुँचाया। गोरा झूम उठे उस क्षण, बादल को पास बुलाया। बोले बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का, मातृभूमि में वाड़ धरा का दूध सफल करने का। यह लोहार पद्मनी भेष में बंदी रह जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धाएगा। यह बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुछ उधर अड़ में ही तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए वो सब आंधी बन जाएं, और उन्हें चित्तौड़ दुर्ग पर वो सकुशल पहुँचाएं। अगर भेद खुल जाए वीर तो पल की देर न करना, और शाही सेना न पहुँचे तो फिर बढ़कर रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यौवन को भी उस पथ पाँव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी भी गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आ बेटा बादल, सीने से तुझे लगा लूं, हो न सके शायद अब मिलन, अंतिम लाड़ लड़ा लूं। यह कह बाहों में भर कर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई अंबर तक अंतस मन भर आया।
सावधान कह पुनः पथ पर बढ़े गौरा सेनानी। पूछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी। पोंछ लिया झट से मुड़कर फिर बूढ़ी आंखों का पानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। गोरा की चतुराई चली राणा के बंधन काटे। झट झट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए गौरा से राणा गलती पर पछताए। सेनापति की नमक हलाली देख नैन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही शंकित था। वह मेवाड़ी चट्टानी वीरों से अंकित था। जब उसने लिया समझ पद्मनी नहीं आई है। मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा। निकल पड़ा टिड्डी दल रण का बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी गोरा की मानी राणा को समझाया। रण मत वाले को रोका जब रंचित तोड़ पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहराकर आई। खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा दुश्मन को भाग न जाने देना। रत्न सिंह का शीश काट कर ही वीरों दम लेना। टूट पड़ो मेवाड़ी शेरो बादल सिंह ललकारा। हर हर महादेव का गर्जा नभ भेदो जयकारा। निकल गोलियों से मेवाड़ी बिजली लगी चमकने। काली पर भरने तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक बढ़ा था। उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। कहा जफर से एक कदम भी आगे बढ़ा न सकोगे। यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रत्न सिंह तो दूर न की छाया तुम्हें मिलेगी। दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कह करके महाकाल बन गोरा राणा रण में हुंकारा लगा काटने शीश बही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से गोरा घिरे हुए थे। लेकिन मानो वे रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पुण्य प्रकाशित होता है जैसे अघृत पापों से। फूल खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था। बढ़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। इस भीषण रण से दहली थी दिल्ली की दीवारें। गोरा से टकरा कर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था। गोरा की जंघा पर अरी ने छिपकर वार किया था। घिरे वीरवर गोरा जफर गए सामने आया। शीश उतार दिया धोखा देकर मन में हर्षाया। मगर वह रे मेवाड़ी गोरा का धड़ भी दौड़ा। किया जफर पर वार की जैसे सर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था। जफर मोहम्मद को केवल धड़ में निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा शाही सेना का साहस लर्जा। काका का धड़ देख बादल सिंह महारुद्र सा गरजा। अरे कायरो नीच बागड़ो छल से रण करते हो।
किस बूते पर जवान मर्द बनने का दम भरते हो। यह कहकर बादल उस क्षण बिजली बन करके टूटा था, मानो धरती पर अंबर से अग्नि सीरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएंगी बादल की रण रंग कहानी। अरी का भाला लगा पेट में आते निकल पड़ी थीं, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खिंची पड़ी खड़ी थीं। कसकर बांध लिया आंतों को केसरिया पगड़ी से, रंचक गाना वह प्रलयकार सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पर लेकर रण में लड़ती हो आजादी। उधर वीर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जाम कर लड़ी लड़ाई, आगे पीछे दाएं बाएं जम कर लड़ी लड़ाई। उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई, मगर हुआ परिणाम वही जो होना था। उनको तो कण कण अरियों के सोन से धोना था। मेवाड़ी सीमा में राणा सा कुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवाड़ी वीर सिपाही रण सिंह पर, लेकिन रंचक आँच न आने पाई गोरा बादल के सब पर। भारत माता रोई थी उस दिन अपनी दो प्यारी ज्वलंत मणियाँ खोई थी। धन्य धरा मेवाड़ धन्य गोरा बादल बलदानी, जिनके बल से लहरा पद्मनी का सात्वित्व अभिमानी। जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी, दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी। यह कविता आपको कैसी लगी मित्रों?